नमस्कार, मैं वर्षा रानी, आप देख रहे हैं बीके न्यूज़। बीके न्यूज़ में आपका स्वागत है। बसवा कल्याण के गवर्नमेंट हाई स्कूल में कई सालों से बीसी उठा, ड्रिंकिंग वाटर, टॉयलेट, एक्स्ट्रा फीस और भी बहुत से घोटाले चल रहे थे। चार महीने पहले भी बसवा कल्याण के जिम्मेदार और बीके न्यूज़ की टीम ने भी हेडमास्टर से बात की थी और हेडमास्टर ने भी एक हफ्ते का समय लिया था और सब ठीक करने का वादा भी किया था, लेकिन चार महीने में कोई सुधारण नहीं होने पर बीके न्यूज़ भी इस समस्या को उठाया और साथ में बसवा कल्याण के जिम्मेदार लोग भी इसमें शामिल हुए। कैरेक्टर हिंगे ಇದ್ರ ನಾವು ಪೇಪರ್ ಇಟ್ಟಿದ್ಯೋ, ಏ ಸಲ ಕೊಟ್ಟಿದ್ಯೋ, ನ್ಯೂಸ್ದಾಗ ಕೊಟ್ಟಿದ್ಯೋ, ಆರು ತಿಂಗಳು ಮೊದಲು ಭೀ ನ್ಯೂಸ್ದಾಗ ಇದು ನಾವು ಪೇಪರ್ದಾಗ ಕೊಟ್ಟಿದ್ಯೋ, ಅವ್ರು ಆರು ತಿಂಗಳು ಒಳಗೆ ಒಂದು ಬೋರ್ ರಿಪೇರ್ ಮಾಡಿಲ್ಲರು ಸರ್. ಇದು ಜೂಲ್ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಮಾಡಿದ್ದೆ ಇಲ್ಲಿ, ನಾನು ಇಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಪ್ರೂಫ್ ತಂದಿದ್ದು ನಾನು, ಅದು ಏನು ತಂದಿದೆ ಏನಿಲ್ಲ ಸಾಬ್ರಿಗೆ ಕೊಡ್ಲತ್ತಿದ್ದು ಅದು ಎಲ್ಲ ಪೇಪರ್ ಅವ್ರು ಇದು ನೋಡ್ತಾರ. ಇನ್ಕ್ವೈರಿ ಮಾಡ್ರಿ ಸರ್, ಇಮಿಡಿಯೇಟ್ಲಿ ಇವ್ರಿಗೆ ಸಸ್ಪೆಂಡ್ ಮಾಡಿಬಿಡ್ರಿ. ಬಸವ ಕಲ್ಯಾಣ ಕೆ ಎಮ್ ಎಲ್ ಎ ಬಿ ನಾರಾಯಣ ರಾವ್ ನೆ ಸಿ ಎಸ್, ಡಿ ಡಿ ಪಿ ಐ ಔರ್ ಬಿ ಓ ಕೋ ಜಾಂಚ್ ಕರ್ನೆ ಕಾ ಆದೇಶ ದಿಯಾ. ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ವಿಶ್ವಾಸ ಇಲ್ಲ, ಗೊತ್ತಾಯ್ತು. ಒಂದು ಹ್ಯೂಮನ್ ಕನ್ಸ್ಪಿರಸಿ, ಮತ್ತು ಡಿಟೇಲ್ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಎನ್ಕ್ವೈರಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ, ಅವ್ರು ತಪ್ಪಿಸ್ತಾರಂತಕ್ಕಂಥದ್ರೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಸಸ್ಪೆಂಡ್ ಮಾಡಿ ಎನ್ಕ್ವೈರಿ ಕೊಡೋದು. ಕಿಚನ್ ಬನಾನೆ ವಾಲಿಂಗ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ಲಿಖೋ ಕಾ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ಸರ್, ನಿಮ್ಮ ಜನಗಳಿಗೆ ಕಳಿಸಿ, ಬಟ್ ನಾಳೆ ನೀವು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಪೂರ್ಣ ತನಿಖೆ ಮಾಡಿ, ಪೂರ್ಣ ತನಿಖೆ ಮಾಡಿ. ಮತ್ತು ಅವ್ರಿಗೆ ಹೆಚ್ಚು ಅವ್ರಿಗೆ ನಾವು ಲಾಂಗ್ ಲೀವ್ನಲ್ಲಿ ಕಳಿಸ್ಬಿಡಿ ಸರ್. ಅವ್ರು ತಪ್ಪಿಸ್ತಾರೆ ಅಂತ ಕಂಡು ಬಂದರೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಸಸ್ಪೆಂಡ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ಸರ್. ಅದಕ್ಕೆ ನೀವು ನಾಳೆ ನೀವು ಎಷ್ಟು ಗಂಟೆಗೆ ಬರ್ತೀರಿ ನಮ್ಗೆ ಖಚಿತವಾಗಿ ಹೇಳಿ ಸರ್. ನಮ್ಮ ವಿಶ್ವಾಸ ಒಳಗೆ ಜೆಡ್ ಪಿ ಸಿ ಎಸ್ ಮಾಂತೇಶ್ ಬೆಡಗೆ, ಇನಾಯತ್ ಉಲ್ಲಾಸ್ ಸಿಂಧೆ, ಡಿ ಡಿ ಪಿ ಐ ನಾಗಾರ್ಜುನ್ ಬಿ ಓ ನೆ स्कूल पहुंचकर जांच की और सभी से पूछताछ की और घोटाले की जांच करने पर हेडमास्टर को सस्पेंड किया। तरकारी ये दिन आई तो 7 किलो तंदी ರಾಷನ್ ಅವ್ರು ಕೊಟ್ಟು ಕೊಟ್ಟಿಲ್ಲ, ಅದನ್ನೇ ಹೇಳ್ರಿ, ಅಷ್ಟೇ ಹೇಳ್ರಿ ಸರ್. आप टिफिन लेके आते हैं या यहाँ का खाते हैं? क्यों कहाँ बच्चे टिफिन लाए बताओ देखते हैं सर, पूरे हो रहे तुमको ಈ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅವರು ಸ್ವಲ್ಪ ಆರೋಗ್ಯ ಮಾತಾಡ್ತಾರೆ ಸರ್, ಅವರು ಒಂದು ಯಾವ್ದೋ ಬಿಲ್ ತೆಗಿದ್ರು ಮಾಡಲೇ ನಾನು ಬಿಲ್ಲು ಬಾರೋ ಹೊರಗೆ ಅಂತೇಳಿ ಏಕೋಶನಲ್ಲಿ ಮಾತಾಡಿದ್ರು. ನೀವು ಬರೀ ಸಂಬಳ ತಗೊಂಡ್ರೆ ಹೇಗೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ಬೇಕಲ್ಲ, ದಯವಿಟ್ಟು ನಿಮಗೂ ಮಕ್ಕಳಿದಾರಲ್ಲ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು ಯಾವ ಸ್ಕೂಲಲ್ಲಿ ಓದ್ತಾರೆ? ಮೆಡಿಕಲ್ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಸರ್. ಏನು ಓದ್ತಾರೆ? ಮೆಡಿಕಲ್ ಓದ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಈ ಮಕ್ಕಳು ಏನು ಅನ್ಯಾಯ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ? ಮತ್ತೆ ಅವ್ರು ನಿಮ್ಗೆ ನಿಮ್ಗೆ ಪಾಪ ಹತ್ತಲ್ವಾ ಇವ್ರಿಗೆ? ಇವ್ರದ್ದು ಎಲ್ಲ ಪಾಪ ಹತ್ತೋದಿಲ್ಲ ಖಂಡಿತ. ಮತ್ತೆ ಯಾಕೆ ಯಾಕೆ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ ನೀವು? ಇವರು ಡ್ರಾಯಿಂಗ್ ಆಫೀಸರ್ ಇದ್ದಾರೆ, ಬಿ ಓಸ್ ಆಗಲಿ, ಡಿ ಡಿ ಪಿ ಐಸ್ ಆಗಲಿ, ಇವ್ರಿಗೆ ಕೊಡಬೇಕು, ಹೇಳಬೇಕು, ಮಾರ್ಗದರ್ಶನ, ಈಚ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎವ್ರಿಥಿಂಗ್, ಎಲ್ಲ ಪವರ್ಸ್ ಇವ್ರು ಇವ್ರ ಹತ್ರನೇ ಇದೆ. ಎಸ್ ಸರ್, ಪೆನ್ಷನ್ ಪೇಪರ್ಸ್ ತಯಾರು ಮಾಡೋ ಕಳಿಸೋದು, ಲೀವ್ ಸ್ಯಾಂಕ್ಷನ್ ಎಲ್ಲ ಇದೆ. ಆದರೂ ನೀವು ಮತ್ತೆ ಏನೂ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಹೇಗಪ್ಪ? ಮತ್ತೆ ಛತ್ರಿ ಅವರು ನಿಮಗೆ 50,000 ರುಪೀಸ್ ಆರ್ ಎಂ ಎಸ್ ಎಲ್ಲಿಂದ ಬರ್ತದಲ್ಲ ಅಕೌಂಟ್ಗೆ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಬೆಂಗಳೂರಿಂದ? ಹೌದು. ಸಾವಿರ ಏನು ಖರ್ಚು ಮಾಡ್ತೀರಿ ಅದಕ್ಕೆ? ನೀವು ಯೂಸ್ ಯಾವುದಕ್ಕೆ ಖರ್ಚು ಮಾಡ್ತೀರಿ ಅದಕ್ಕೆ ಹೇಳಿ ಹೇಳಿ. ಕುಡಿಯೋ ನೀರಿಗಾಗಿ ಎಲ್ಲಿ ಕುಡಿಯೋ ನೀರಿಗೆ ಖರ್ಚು ಮಾಡಿ? ಸಮಸ್ಯೆಗಳು ಬಹಳಷ್ಟು ಇದೆ. ನೀವೇನು ಹೇಳ್ತೀರ ಸರ್? ನೀವು ಹೇಳ್ತೀನಿ ಆ ಸಮಸ್ಯೆ ನಿವಾರಣೆ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ. ಅಲ್ಲ, ಇಲ್ಲಿವರೆಗೆ ಏನು ಮಾಡಿಲ್ಲ, ಇನ್ ಮುಂದೆ ನೀವು ಮಾಡ್ತೀರಿ ಅನ್ನೋ ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಏನು ನಮಗೆ? ಮಟ್ಟ ಮಾಡ್ಲಾರ್ದನ್ನ ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಿ ಅಂತ ಏನು ಗ್ಯಾರಂಟಿ? ಬಿಕೆ ನ್ಯೂಸ್ ಟೀಮ್ ನೆ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ ಪಹುಂಚ್ಕರ್ ಫಿರ್ ಸೆ ಜಾಂಚ್ ಕಿ ಔರ್ ಬಚ್ಚೋ ಸೆ ಬಾತ್ ಕಿ ಕಿ ಬಿಸಿ ಉಟಾ ಕೆಸೆ ದಿಯಾ ಜಾ ರಹಾ ಹೈ. ಬಚ್ಚೋ ನೆ ಕಹಾ ಕಿ ಅಭಿ ಅಚ್ಛಾ ದಿಯಾ ಜಾ ರಹಾ ಹೈ. ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಹೈಸ್ಕೂಲ್ ಮೇ
जो कि लास्ट टाइम पर यहाँ पर बी सी ओटे का सबसे बड़ा प्रॉब्लम था, अभी जानने की कोशिश करते हैं यहाँ पर मौजूद स्टूडेंट से क्या क्या आज भी उन्हें खाना वैसा ही मिल रहा है या अब कोई चेंजेस हुआ है। आपका नाम? समीना बेगम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम समीना बेगम है और ये स्कूल में पहले से बेहतर खाना अच्छा दिख रहा है खाने, अब कोई भी टिफिन नहीं ला रहे। तो मतलब पहले खाना जो मिल रहा था ख़राब, जैसे कि आप बता रहे थे कि खाने में कीड़े आ रहे हैं और खाना अच्छा नहीं बन रहा, दाल अच्छी नहीं बन रही और पीने के लिए पानी नहीं था, तो अभी क्या खाना अच्छा बन रहा है और पीने के लिए पानी की सहूलतें पूरे मिल रही हैं आपको? हाँ, पहले से बेहतर हो रहा है, अब बहुत अच्छा आ रहा है, प्रिंसिपल भी नवे रहने से सब बच्चे खुश हैं, सब टीचर्स खुश हैं, हम भी खुश हैं, बहुत पढ़ाई भी अच्छी हो रही है हमारी, सब अच्छा रह रहा है अब, पहले से अच्छा बेहतर है अब। देखा आपने कि हमने इस स्कूल को लास्ट टाइम पे विज़िट किया था और यहाँ के प्रॉब्लम्स को हमने उठाया था, तो आज बच्चों को अच्छी तरह से खाना मिल रहा है और बच्चों का कहना है कि यहाँ पर उन्हें खाना और पीने की सहूलतें भी अच्छी हो। चलिए और भी स्टूडेंट्स हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पर उनको खाना की सहूलतें कैसे मिल रही हैं और बाथरूम के और पानी की सहूलतें इनको मुहैया हुई है या नहीं हुई है, आइए जानने की कोशिश करते हैं यहाँ पर मौजूद स्टूडेंट से। आपका नाम? सानिया समरीन है। सानिया समरीन, आप कौन से क्लास से हैं? 10th B। अच्छा, लास्ट टाइम पे हमने यहाँ पर कवरेज किया था कि आपका सबसे बड़ा प्रॉब्लम था खाने का और टॉयलेट बाथरूम के लिए और पीने के पानी के लिए, तो ये इन चीज़ों में से आपको पूरे चीज़ें मुहैया हो रही या नहीं हो रही? हाँ, पूरे हो रहे हैं, मगर टॉयलेट नहीं हो रहा। टॉयलेट का भी प्रॉब्लम है और क्लासरूम के बोर्ड्स वगैरह वो क्लियर नहीं दिख रहा बोर्ड जरा। तो अभी आपके मतलब एक प्रॉब्लम अभी ये है कि इसके अंदर टॉयलेट बाथरूम का और बोर्ड्स का, बाकी खाने के अंदर आपको जो खाना पिछले टाइम पर जो मिलता था ये पतली दाल और खाने में कुछ कीड़े वगैरह आते थे, क्या अभी वो साफ मिल रहे हैं? अब बहुत अच्छा मिल रहा है खाना, तरकारी भी फुल मिल रही है। अच्छा, पीने पानी मिल रहा है रोज। अच्छा, और जो तरकारी जो पहले जो आती थी 1-2 किलो तरकारी आती थी, अभी तरकारी फुल मिल रही है क्या? हाँ, ही पहले बहुत सारी मिल रही तरकारी, तो मतलब दाल भी बहुत अच्छी बन रही है। तो आप अपने आप ही जो खाना मिल रहा है उससे आप खुश हैं? हाँ, बहुत खुश है। देखा कि आपने इनका भी कहना है कि अभी उनको खाना अच्छी तरह मिल रहा है और ये आज खुशियाँ मना रहे हैं कि आज हमें खाना अच्छा मिल रहा है, तो हम यही कोशिश करते हैं कि बच्चों को अच्छा खाना और अच्छी तालीम मिले। लास्ट टाइम पर जो आपको खाना मिल रहा था तो अभी वैसा ही खाना मिल रहा है, क्या कोई चेंजेस हुआ है खाने में? नहीं, चेंजेस हो गए पूरा खाने में, अच्छा बना रहे खाना, खाना अच्छा बना रहे, पहले जैसे सहूलत नहीं वो नहीं थी, अब जो सहूलत है पूरी हो गई से हम आपको, हाँ बोलते ये सर अच्छा कर रहे हैं, पीने का पानी भी लेकर दे रही। एचएम जो चेंज होने के बाद में ये एचएम जब आया तब से आपको खाने पीने की सब सहूलतें अच्छी तरह मिल रही हैं? हाँ, सब अच्छी तरह से मिल रही हैं। बाकी पानी वगैरह कैसा मिल रहा है अभी? सभी अच्छा मिल रहा है, फिल्टर का पानी लेकर दे रहे हैं सर। फिल्टर का पानी पी रहे हैं अभी? हाँ। तो तभी तो खारा पानी पी रहे थे, अभी फिल्टर का पानी पी रहे हैं। हाँ। तो इसमें सबसे बड़े जो प्रॉब्लम की जड़ कौन थी, क्या एचएम थे या स्कूल था? एचएम थे। मतलब अभी एचएम जाने की वजह से आपको अच्छा खाना और अच्छा पानी मिल रहा है? हाँ सर। इसके अलावा और कोई प्रॉब्लम्स हैं आपके स्कूल में? नहीं, कोई भी नहीं है। बेंचेस का प्रॉब्लम? और सर बैग गोद में रख लेके बैठते हैं, बेंचेस नहीं है बैठने के लिए, है मगर बैग बैग गोद में रख लेके बैठते सर। तो अभी मतलब डेस्क जैसे आपको बेंचेस होना है? हाँ। तो अभी यहाँ अभी तक का जो स्कूल के जो प्रॉब्लम्स थे वो तो लगभग पूरे हल हो चुके हैं, सॉल्व हो चुके हैं, लेकिन अभी जो है बच्चों का कहना है कि इन्हें बेंचेस सही नहीं है और बोर्ड का भी प्रॉब्लम है, उन्हें अच्छा खाना और अच्छा पानी मिल रहा है, पहले तो पानी खारा मिलता था, अभी फिल्टर का पानी मिल रहा है, बच्चों का कहना है कि अभी फिल्टर का पानी मिल रहा है, तो ये तो सबसे अच्छी बात है कि बच्चों को आज गवर्नमेंट स्कूलों में फिल्टर जैसा पानी मिल रहा है। आइए जानने की कोशिश करते हैं यहाँ पर जो खाना बनाते हैं खाला माँ उनसे कि लास्ट टाइम पे उनको क्या प्रॉब्लम थी, अभी खाना वो अच्छे से बना रहे हैं या नहीं बना रहे? हाँ, अच्छा बना रहे सर, तरकारी सब अच्छा ला को दे रहे, चावल बहुत ज़्यादा दे रहे, बच्चे अच्छा खाना खा रहे। तो पहले जैसे कि 7 किलो तरकारी आती थी, 3 किलो नहीं आती थी, अभी तरकारी रोज़ की कितनी आ रही है? कब अब बच्चे थोड़े हैं सर, आज 11.5 किलो लाए, डेली 15 किलो तक लाते हैं। 15 किलो तक अभी तरकारी मिल रही है। अभी सर लिख के दे रहे हैं या वो खुद लिखा के दे रहे हैं यहाँ पर? मैं लाती हूँ, सर लाते हैं। तो अभी जो सर आप जितना बोल रहे हैं उतना ही लिखा के दे रहे हैं? ला रहे सर। तो अभी जो बच्चों को खाना मिल रहा है, तरकारी मिल रही है, तो वो एचएम इस बार के अच्छे हैं जो लिखा के दे रहे हैं पूरा? ये अच्छा मायनों है, देखो सब समझ को दे रही, वो समझ को नहीं देते, क्या तो बोलते उल्टा बोलते थे। तो अभी अभी जो एचएम है वो अच्छी तरह से आपको कोऑपरेट कर रहे हैं और आपको सामान लिखा के दे रहे हैं? सब ला को दे रही सर, और ज्यादा देते जा रहे हैं, ऐसा नहीं ऐसा पकाओ दो, अब अच्छा पकाओ दो, सब बोल रहे हैं। तो आज बच्चे कितने हैं और आज का खाना कितना बना रहे हैं? 130 है। कितने बच्चों का खाना बन रहा है? 130 का ही बन रहा है या ज्यादा बन रहा है? ज्यादा बनता है, 1-2 किलो ज्यादा भी दे सर हमारे को, बोल को दिए। और जैसा कि देखा लास्ट टाइम पे बच्चों को खाना तो टोटली एक दो दिन महीने में 1-2 दिन मरतबा नहीं मिल रहा था, लेकिन अभी 130 बच्चे यहाँ पर मौजूद हैं और 150 बच्चों का खाना यहाँ पर बनाया जा रहा है। कैमरामैन साउद अनवर के साथ मैं सैयद अकबर अली, BK News।